नमस्ते दोस्तों। हमारे पास आई है प्लेटिना 125 सीसी। इस गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम थी कि इसकी टाइमिंग चेन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही थी और जो इसकी एस्केलेटर थी वो प्रॉपरली नहीं ले रही थी टाइमिंग आउट होने की वजह से। अगर ये बाइक थोड़े टाइम और चलती तो उसके बाद इसके जो वाल्व थे वो बैंड हो जाते। तो दोस्तों हम इसके अंदर टाइमिंग चेन डाल रहे हैं और आपको दिखाते हैं कि इसकी टाइमिंग चेन की हालत क्या है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसकी ये पुरानी टाइमिंग चेन है, कितनी ज़्यादा बैंड हो रही है। इसकी आपको मैं कड़ी दिखाता हूँ, बहुत ज़्यादा लूज कड़ी है और इसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा साउंड कर रही थी। और अब हम इसके अंदर नई टाइमिंग चेन डालेंगे, 92 लिंक की टाइमिंग चेन इसके अंदर डलेगी और इसके बाद इसका जो साउंड है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, सब समस्या इसकी दूर हो जाएगी। तो दोस्तों इसके अंदर हम टाइमिंग चेन डाल रहे हैं। तो आपको मैं एक चीज़ बता दूं, जब भी आप टाइमिंग चेन डालते हैं तो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो इसके पैड होते हैं उस पैडों को ज़रूर आप चेक करें, क्योंकि जो टाइमिंग पैड होते हैं अगर उसकी टाइमिंग पैड ख़राब होंगी या एडजस्टर ख़राब होगा तो आपकी गाड़ी का जो साउंड है बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। फिलहाल इसके जो पैड और टाइमिंग एडजस्टर है वो दोनों चीज़ें ओके हैं। तो दोस्तों ये हमारी टाइमिंग स्पॉकेट है और हमें क्या करना है, स्पॉकेट डालने से पहले हमें ये चेक करना है कि जो हमारी केम है टॉप में है या नहीं है। तो आप देख सकते हैं ये आधा राउंड ले रही है, तो इसका मतलब ये है कि इसके जो केम है वो टॉप में है। तो दोस्तों इसकी जो टाइमिंग है मैं आपको बता दूंगा, आपको यहाँ पे टी दिखाई देगा जो टाइमिंग स्पॉकेट है, और ये दोनों आपको निशान दिख रही है बिल्कुल हेड के इस फेस के ऊपर होने चाहिए। और मैग्नेट का टॉप कहाँ होता है मैं वो भी आपको दिखाऊंगा अभी। तो दोस्तों मैग्नेट का टॉप आपको दिखाई दे रहा होगा, ये जो आप दिखाई दे रहा है आपको ये निशान दिख रहे हैं, ये इसका मैग्नेट का टॉप है। यहाँ हमारा जो पिस्टन है टॉप में है। और दोस्तों एक और तरीका है इसका, जो आप प्लग खोलेंगे तो प्लग खोल के आप चेक कर सकते हैं कि पिस्टन टॉप में है या नहीं है, और वो आप पेचकस से देख सकते हैं, आप फ़ोन की सहायता से चेक कर सकते हैं अगर मैकेनिक भाई हैं तो दोस्तों यही था इसका टाइमिंग सेट करने का तरीका। अब दोस्तों इसका जो 12 नंबर केम का बोल्ट है वो हम टाइट करेंगे। दोस्तों इसका जो 12 नंबर पॉकेट का नट था हमने टाइट कर दिया है। अब इसके बाद हम इसकी जो एडजस्टिंग है वो लगाएंगे। दोस्तों हमने इसका जो टाइमिंग एडजस्टर है वो भी फिट कर दिया है। अब दोस्तों इसका जो मैं तो दोस्तों अब इसका जो क्लच हाउसिंग है वो हम इसके अंदर फिट करेंगे, और ये है हमारा हाउसिंग। दोस्तों जब भी आप क्लच खोलते हैं या टाइमिंग चेन डालते हैं, किसी भी कारण आप गाड़ी को खोलते हैं, तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो इसका ऑयल पंप गिरा रही है स्पॉकेट है, इसको ज़रूर चेक करें। अगर इसके तीर टूट रहे हैं या क्रैक है तो आप इसको ज़रूर चेंज करें, क्योंकि इससे आपकी गाड़ी के इंजन में और भी ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी। दोस्तों क्लच हाउसिंग के बाद आपको एक वॉशर लगाना बहुत ज़रूरी है। अगर ये वॉशर आप नहीं लगाएंगे तो गाड़ी की जो क्लच है बिल्कुल फ्री नहीं होगी। दोस्तों इसकी जो क्लच है हमने फिट कर दी है। एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको, जब भी आप डिस्कवर या प्लेटिना बाइक खोलते हैं तो इनके अंदर आपको बता दूं, क्रैंक के अंदर एक पिन आती है, निप्पल आती है, तो इसको आपको ज़रूर डालना है, क्योंकि अगर आप ये नहीं डालेंगे तो ये नहीं डालेंगे तो आपकी जो गाड़ी के अंदर ऑयल है वो सप्लाई नहीं होगा। दूसरा मैं आपको बता दूं, आपको इसको डालकर और आपको इसको दबा के देखना है, अगर ये अच्छे से पुश हो रही है तो इसका मतलब ये सही डली है। कई बार क्या होता है कि ये इस तरीके से डल जाती है और आप देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं दब रही। तो आपको ध्यान रखना है दोस्तों, इस तरीके से आपको ये पिन है ये ज़रूर डालनी है, और ये हमारे क्लच कवर के साथ अटैच होती है बिल्कुल इस सुराख के ऊपर। तो आपको इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना है। तो दोस्तों आप सुन सकते हैं इसका साउंड, अब बिल्कुल साउंड नहीं है गाड़ी के अंदर। तो दोस्तों अगर आपकी गाड़ी के अंदर भी अगर टाइमिंग चेन का साउंड है तो उसको जल्दी ही चेंज करा लीजिए। कई बार क्या होता है कि टाइमिंग चेन ज़्यादा आवाज़ करने के कारण हमारे बाल वगैरह बैंड हो जाते हैं और गाड़ी का जो पिकअप है, माइलेज है, वो बिल्कुल टूट जाती है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें।